फ्रेंड्स, आज सुबह मैंने कंप्यूटर को मेरा सिस्टम ऑन करने के लिए आया तो मेरा सिस्टम ऑन नहीं हुआ। सो मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने ओके सो यहाँ पर ऑन है केबल, और मैंने यहाँ पर मेरा सिस्टम पर कनेक्ट किया हुआ है मेरा अडाप्टर, और मैंने ऑन किया तो सिस्टम ऑन ही नहीं हो रहा है। देखिए, सो क्या करें अगर सडनली ऑफ हुआ सिस्टम और मैं इस सिस्टम को जाकर एप्पल स्टोर में देता हूँ तो बहुत खर्चा हो जाएगा मुझे। और आपको पता ही है एप्पल स्टोर का अंडर वारंटी हो तो कोई परवाह नहीं, फिर भी आउट ऑफ वारंटी को आप देंगे तो 4 से 5 हज़ार तो मिनिमम खर्चा ज़रूर हो जाएगा। सो इसके लिए मैंने बहुत रिसर्च किया। रिसर्च करने के बाद एक सोल्यूशन मिला मुझे को। सो मैं शेयर करना चाहता हूँ। सो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपका सिस्टम क्लोज़ कर दीजिए। क्लोज़ करने के बाद आपको इसका बैक पैनल को आपको रिमूव करना है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं। सो यहाँ पर एक बैक पैनल है आपके स्क्रू ड्राइवर से। इसके लिए अलग स्क्रू ड्राइवर आता है। सो इस स्क्रू ड्राइवर से इसको सारे स्क्रू को आपको निकालना है। निकालने के बाद आपको इस पैनल को निकालना है। ये देखिए, मैंने ऑलरेडी निकाल दिया है यहाँ पर स्क्रू को। निकालने के बाद इसको एक जगह रख दीजिए। रखने के बाद ये मदरबोर्ड है, और आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल इसको ओपन करना है। सो इसको इस तरह ओपन कीजिएगा। इस तरह ओपन करके इसको ऐसे रख दीजिए। ऐसे रख दीजिए। ऐसे रखने के बाद आपको इसका पावर केबल, इससे पहले आपको क्या करना है, इसका बैटरी को रिमूव करना है। इसको बैटरी रहता है ना, इसको बैटरी को रिमूव करना है। इसका रिमूव करने के बाद पावर केबल को निकालना है। ओके, निकालने के बाद यहाँ पर आपको ऑन कर देना टर्न ऑफ स्विच कीबोर्ड में, ये वाला स्विच ऑन ऑफ स्विच। ऑन ऑफ स्विच को 10 सेकंड होल्ड करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, 10 सेकंड होल्ड कीजिए। होल्ड करने के बाद ओके 10 सेकंड हो गया। सो मैं यहाँ पर आता हूँ। इस पावर कॉर्ड को यहाँ पर लगाना है फिर से। ये देखिए, अभी आपका फैन चल रहा है और आपका सिस्टम यहाँ पर ऑन हो जाएगा। ओके, ऑन होने के बाद आपको इमिडिएटली इस पावर कॉर्ड को ऑफ करना है, निकाल देना है। निकालने के बाद इस बैटरी को फिर से प्लग करना है। इसको बैटरी को फिर से प्लग करना है। प्लग करने के बाद और डायरेक्टली इस पावर कॉर्ड को और फिर से लगा लीजिए और आपका फ़ैन चल जाएगा। फ़ैन चल जाने के बाद आपका सिस्टम फिर से ऑन होगा। ये देखिए, यहाँ पर आप डायरेक्टली आपका पासवर्ड डाल दीजिए। ओके, मेरा सिस्टम कंप्यूटर ऑन हो चुका है। सो ऑन होने के बाद आपको क्या करना है, स्लीप मोड में रखना है सिस्टम को, कंप्यूटर को। सो मैं यहाँ पर अभी स्लीप मोड पर लगा देता हूँ। सबसे पहले ये देखिए ऑन हो चुका है। मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ, स्लीप मोड पर रख देता हूँ। स्लीप मोड पर रखने के बाद ओके, इसका बैक कवर आपको फिर से लगा लेना है। ये देखिए, बैक कवर को फिर से लगा लेना है। लगा के आप स्क्रू को फिट कर दीजिए। ओके, सो इस तरह आप इसको फिक्स कर सकती है टर्न ऑफ इशू के लिए। नहीं तो आप आपका
बायस को रीसेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको रिसोर्सेज ऑनलाइन पर अवेलेबल है। सो यहाँ पर ऐसे शिफ्ट ऑप्शन कमांड रख के ऑन करना है, ऐसे रीसेट आप बहुत सारे ऑप्शन कर सकते हैं। सो ये एक अच्छा मेथड है। अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को, और लाइक और शेयर करना मत भूलिए। थैंक यू वेरी मच।